हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, बहुत सारे लोग ये कमेंट्स कर रहे हैं कि कपसिल सिरप का एक डिटेल रिव्यू आप बनाएं, तो आज मैं लेकर आया हूँ कपसिल नेचुरल सिरप का एक डिटेल रिव्यू। तो आप इस वीडियो को जरूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानेंगे ये जो कपसिल सिरप है कौन सी ब्रांड की बनाई हुई प्रोडक्ट है, इसकी एमआरपी क्या है, इसके अंदर कौन कौन से मोलिकुल का इस्तेमाल किया गया है, इसके बारे में। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो कपसिल सिरप है ये बहुत ही जानी मानी पुरानी कंपनी की प्रोडक्ट है। ये सिप्ला की बनाई हुई प्रोडक्ट है, नेचुरल प्रोडक्ट के साथ में इसको बनाई गई है। तो ये नेचुरल सिरप है। यहाँ पे इसकी प्राइस की मैं बात करना चाहूँगा तो इसकी प्राइस 82 रुपीज़ है और ये 100 ml के पैक में आती है। यहाँ पे एक प्लास्टिक की बोतल है जो कि टूटने उठने की कोई भी संभावना नहीं है। यहाँ पे देखिए तो इसके अंदर देखिए हर्बल प्रोडक्ट मिलाए गए हैं, यानी कि नेचुरल प्रोडक्ट मिलाए गए हैं। इसके अंदर हनी, तुलसी, हल्दी, जिंजर और इसके अंदर मुलेठी वगैरह का मिश्रण किया गया है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। आपको इस सिरप को लेने से किसी भी तरह की कोई साइड इफेक्ट नहीं होती है, क्योंकि इसमें नेचुरल प्रोडक्ट्स मिलाए गए हैं और आपकी खांसी जो है वो भी ठीक हो जाती है। अगर आपको कफ होती है या फिर कोल्ड होती है, दोनों तरह की जो खांसी होती है, सर्दी के साथ खांसी, वो भी इस सिरप के इस्तेमाल से ठीक हो जाता है। बहुत सारे लोगों को अभी सर्दी खांसी की समस्या हो रही है, तो उस स्थिति में अगर आप इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही जल्द आपको रिलीफ मिलती है। और अगर आपको ज़्यादा खांसी होती है तो इस सिरप के साथ आप पेक्सोक्लेप 625 mg टैबलेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि एंटीबायोटिक है और ये एपेक्स के बनाई हुई प्रोडक्ट है। इसके अंदर के मॉलिक्यूल की बात करें तो इसके अंदर एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम कैल्वोनेट का इस्तेमाल किया गया है। इसके अंदर एमोक्सिसिलिन 500 mg और पोटेशियम कैल्वोनेट जो है 125 mg का इस्तेमाल किया गया है। इसकी प्राइस की अगर हम बात करते हैं तो 113 रुपये इसकी प्राइस है पर 6 टैबलेट की। तो इस टैबलेट को आपको इस्तेमाल करना है, एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम। और ये जो कपसिल सिरप है इसका इस्तेमाल आपको 2-2 ढक्कन 3 टाइम दिन भर में करना है। और आप ध्यान रखें कि जब भी आप इस कप सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो आप आधे घंटे तक पानी का इस्तेमाल ना करें। तो इस ढंग से अगर आप इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं और आप इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी जो सर्दी के साथ खांसी की जो समस्या होती है, कोल्ड कफ की समस्या होती है, तो वो जल्द से जल्द ठीक हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो कपसिल सिरप के बारे में। मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।